गाइस, क्या आप जानते हैं कि भूकंप आने का पता जानवरों और पक्षियों को हम इंसानों से भी पहले चल जाता है। अभी तक देखा गया कि भूकंप आने से पहले जानवरों के बिहेवियर में बहुत सारे चेंजेस आने लगे थे। जैसे कि चींटियां अपने बिल में से निकलकर बाहर आने लगी थी। हाथियों का झुंड एक दिन पहले उस जगह को छोड़ दिया था जहां पर अगले दिन भूकंप आया था। सांप अपने बिलों में से निकलने लगे थे। बतखें पानी के ऊपर आ गई थी। साइंटिस्ट ने जब इसका रीजन पता करने की कोशिश की तो उन्हें पता लगा कि जानवरों के अंदर एक संवेदी तंत्र होता है, जिसकी वजह से उन्हें पृथ्वी पर होने वाली छोटी से छोटी हलचल का भी पता बहुत ही पहले चल जाता है। और यही रीज़न है कि शंकुशास्त्र में जानवरों के बिहेवियर में चेंजेस को देखकर ही भूकंप का पता लगाया जाता है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो जानने के लिए चैनल पर बने रहें और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।